हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं अनुष्का एंड वेलकम टू माय चैनल मूड फूड विद अनुष्का। और फ्रेंड्स, अक्सर ही ऐसा होता है कि विंटर्स में हमें कफ, कोल्ड या सोर थ्रोट या कंजेशन की प्रॉब्लम्स हो जाती हैं। ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो कि मेडिसिन लेना पसंद नहीं करते हैं। तो ऐसे में मैं आप लोगों के लिए लाई हूँ बहुत ही सिंपल और बहुत ही इफेक्टिव कुछ होम रेमेडीज। तो चलिए शुरू करते हैं इन होम रेमेडीज के साथ। तो फ्रेंड्स, मेरी पहली रेमेडी है सोर थ्रोट, जिसे हम गले में खराश भी बोलते हैं या फिर कफ से रिलेटेड। और उसके लिए मैं यहाँ ले रही हूँ जिंजर, जिसे मैंने पील करके ग्रेट कर लिया है। और जिंजर एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग एंटी इन्फ्लेमेटरी एजेंट होता है। इसे हम आज यहाँ यूज़ करेंगे और ये हमारा मेन इंग्रेडिएंट है। और इसके साथ ही मैं यहाँ ले रही हूँ हनी। तो फ्रेंड्स, इसके लिए मैंने जो ग्रेटेड जिंजर लिया है, मैं उसका जूस एक्सट्रैक्ट कर लूँगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से प्रेस करके मैं इसका जूस ले रही हूँ। और फ्रेंड्स, जितना हम जिंजर का जूस लेंगे उतना ही हम हनी भी लेंगे। तो मैंने यहाँ पर 1 टीस्पून जिंजर जूस लिया है। उसके साथ ही मैं 1 टीस्पून हनी ले रही हूँ और इसको हम मिक्स कर लेंगे। जिंजर का जूस और हनी का ये मिक्सचर रेडी है और ये हमारा माइल्ड कफ सिरप की तरह वर्क करता है। दिन में आप कई बार इसे ले सकते हैं जब भी आपको गले में खराश हो या हल्की खांसी हो। इसको मैं आपको लेने का मेथड बताती हूँ। इसको आप 1/2 टीस्पून दिन में 4 टाइम्स लीजिए, लेकिन आपको इसको लेने के बाद वाटर नहीं लेना है, कम से कम ½ एन आवर तक। तो फ्रेंड्स, मेरी नेक्स्ट रेमेडी है नॉन स्टॉप कफिंग हो रही हो तो उसके लिए, या चेस्ट में बहुत ज़्यादा कंजेशन हो, उसके लिए हम ये रेमेडी यूज़ करेंगे। तो सिंपली मैंने एक पैन में पानी लिया है, मैंने करीब 1 कप ऑफ वाटर लिया है और इसमें मैं ग्रेटेड जिंजर मैं इसमें डाल रही हूँ। आप चाहें तो जिंजर के छोटे छोटे पीसेस को क्रश करके भी आप इसमें ऐड कर सकते हैं। हमें इसे 2-3 मिनट तक बॉईल करना है। 2 से 3 मिनट हो गए हैं इसे बॉईल होते हुए। आप चाहें तो स्ट्रेनर की हेल्प से आप इसे छान भी सकते हैं या हम इसे ऐसे भी यूज़ कर सकते हैं। मैं इसे ऐसे ही यूज़ कर रही हूँ, तो मैं इसे डायरेक्टली इसी तरह से ग्लास में पोर कर दूंगी। इसी रेमेडी को और ज़्यादा इफेक्टिव बनाने के लिए इसमें हम ऐड कर सकते हैं सिनेमन स्टिक, 1 टीस्पून हनी और थोड़ा सा लेमन जूस। तो हम मिक्स कर लेंगे, 5 मिनट के लिए छोड़ देंगे क्योंकि इसमें सिनेमन स्टिक डाला है। रेडी है हमारा बहुत ही इफेक्टिव हर्बल मिक्सचर कफ या कंजेशन के लिए। इसको लेने का मैं मेथड बताती हूँ। इसे आपको गर्म ही लेना है और इसे आप दिन में 3 से 4 बार आप ले सकते हैं। तो हमने जो जिंजर और वाटर को बॉईल किया था, आप उस वाटर को स्टोर करके रख सकते हैं, बट ये याद रखिएगा कि जब भी आप इसे लें तो आप उसे गर्म करके ही लें। फ्रेंड्स, मेरी नेक्स्ट रेमेडी है सोर थ्रोट और माइल्ड कफ से रिलेटेड। तो जब भी कभी गले में बहुत ज़्यादा खराश हो जाती है या हमें थोड़ी बहुत खांसी हो जाती है, तो उसमें आप इस रेमेडी को बहुत इफेक्टिव तरीके से यूज़ कर सकते हैं। इसके लिए हमारा मेन इंग्रेडिएंट है जिंजर और उसके साथ मैंने लिया है यहाँ पे थोड़ा सा सॉल्ट। इसके लिए मैंने जो जिंजर लिया है उसे मैंने पील करके छोटे छोटे स्क्वायर पीसेस में इसे कट कर लिया है। और मैं एक पैन ले रही हूँ, इस पैन में मैं इसे ऐड करूँगी। पैन की फ्लेम मैंने मीडियम रखी है, मीडियम से हाई की तरफ रखी है। और इसमें मैं ऐड करूँगी सॉल्ट। सॉल्ट हमें इतना ऐड करना है कि हमारा जो जिंजर है उसमें पूरी तरह से ये लग जाए, इस तरीके से देखिए फ्रेंड्स। और इसे हमें मीडियम फ्लेम पर 10 से 15 मिनट तक इसे ड्राई रोस्ट करना है। तो फ्रेंड्स, इसे स्टिर करते हुए बीच बीच में आपका जिंजर स्टिक हो जाएगा पैन से, लेकिन आप इसे कंटिन्यूसली स्टिर करते रहिएगा। तो फ्रेंड्स, 10 से 15 मिनट्स हो गए हैं मुझे इसे ड्राई रोस्ट करते हुए। और ये देखिए, एक पाउडर सा जो है ये सॉल्ट है, जिसे ये रोस्ट होकर ब्लैक कलर में हो गया है। तो ये जो जिंजर है इसने हमारा सॉल्ट छोड़ दिया है और जिंजर के ऊपर भी एक वाइट लेयर आ गई है। तो ये हमारी जिंजर एकदम रेडी है। इसे अब हम निकाल लेते हैं। देखिए, मैंने इसे एक बाउल में निकाल लिया है। और इनकी अच्छी बात यह है कि आप इन्हें 1 ईयर तक किसी भी एयर टाइट कंटेनर में या फिर जिप लॉक में आप स्टोर करके रख सकते हैं। और जब भी आपको सोर थ्रोट या माइल्ड कफ की प्रॉब्लम हो, आप इसे ले सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आप इन होम रेमेडीज को जरूर ट्राई कीजिएगा और ये कितनी इफेक्टिव रही प्लीज आप मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। और इस वीडियो को आप शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि ये आपके फैमिली और फ्रेंड्स को भी बहुत हेल्प कर सकता है। और अगर इन होम रेमेडीज के बाद भी आपके ये प्रॉब्लम्स नहीं जाती हैं तो प्लीज आप डॉक्टर को कंसल्ट कीजिएगा।
और इसी के साथ साथ अगर अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और उसके साथ वो जो छोटू सा बेल आइकन है उसको भी प्रेस करना आप बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि अगर आप उसे प्रेस करते हैं तो मेरे आप लेटेस्ट वीडियो से नोटिफाइड रहेंगे। तो मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।